नमस्कार दोस्तों, मेरे एक नई वीडियो में आपका स्वागत है। अगर आपको आजकल खांसी हो रही है, जैसे आज सर्दियां हैं, आजकल पता ही है आपको बहुत ज़्यादा खांसी हो जाती है, तो बाज़ार में बहुत तरह के टॉनिक आ गए, पर उनसे कुछ खास आराम होता नहीं है। पता नहीं क्यों, बट आजकल कुछ भी डॉक्टर रिकमेंड करते हैं टॉनिक, तो खांसी की कोई भी अगर पीने वाला सिरप है तो उससे आराम नहीं होता है। बट मैं आपको बताऊंगा, ये जो अपना है ये रिश्वास की, ये बहुत ही अच्छी डॉक्टर रेड्डीज़ की है ये रिश्वास सिरप। ये बहुत ही बढ़िया है। इसको पीने के आप ये लगा लो, इसको 5 ml पीना है अपने दिन में 3 बार। अगर आपको खांसी बलगम में है तो ये बहुत ज़्यादा राहत देता है। और अगर आप इसको गुनगुने पानी में आधा गिलास गुनगुने पानी में आप 10 ml या 5 ml डाल के अगर आप पिएंगे तो आपको बहुत ही लाभदायक रहेगी और बहुत ही जल्दी ये खांसी को दूर कर देता है। ये बहुत ही बढ़िया खांसी और बलगम की दवाई बहुत बढ़िया है। एक बार आप ट्राई ज़रूर करिएगा। नमस्कार।